चलो अब ट्रैक्टर को ले खेतों की तरफ लेकर चलते हैं, क्योंकि ये मिट्टी हमें खेतों में गिरानी है। चलते हैं खेतों की तरफ धीरे धीरे। अरे ये मुझे क्या दिख रहा है कि कितना कीचड़ दिख रहा है, लेकिन अब ट्रैक्टर तो लेके जाना ही पड़ेगा। चलो चलते हैं लेकर ट्रैक्टर। ओ नो, बहुत गहरा कीचड़ है, अब क्या होगा? ओ लगता है मेरा ट्रैक्टर फंस चुका है, अब तो क्या होगा? ताकत लगाते हैं। ओह! नहीं निकल रहा है, अब मुझे निकालने के लिए कोई दूसरा ट्रैक्टर लेके आना पड़ेगा। चलो क्या करते हैं, अब घर से हम दूसरा महिंद्रा बलवान ट्रैक्टर ऊँचा-सा लेके चलते हैं ट्रैक्टर, और उस ट्रैक्टर को निकालते हैं, ट्रॉली वाले ट्रैक्टर को, जिसमें मिट्टी से भरी कीचड़ में फँस गया है। अब हम चल रहे हैं धीरे-धीरे खेतों की तरफ, फिर से बड़ा वाला ट्रैक्टर लेके, जहाँ पे कीचड़ में ट्रैक्टर फँसा हुआ है। ओह नो! ये ट्रैक्टर मेरा कितना सुंदर और प्यारा लग रहा, रेड और व्हाइट और ब्लू कलर में। चलो अब इस ट्रैक्टर को उस ट्रैक्टर में टोचन करते हैं, बाँधते हैं। टोचन हो रही है मेरी गाड़ी निकलने के लिए बाहर मिट्टी से। ओह नो! टोचन हो चुकी है, चलो निकालते हैं अब। ओह! नो नो, निकल चुकी है गाड़ी। अब डंपर को लेकर हम खेतों की तरफ से वहाँ यहाँ भी मिट्टी डालनी, क्योंकि इसमें भी मिट्टी बहुत ज़्यादा जाती है ट्रैक्टर ट्राली के अपेक्षा। अब ये मेरा डंपर कितना प्यारा, ओह नो, रास्ता वही है और कीचड़ भी है। चलो इसे भी निकालते हैं, क्या होता है। ओह नो, क्योंकि निकल सकता है, बलवान डंपर होता है। ओह डंपर भी फंस चुका है। ओह नो, अगला तो निकल गया, पिछला नहीं निकल पाया। अब ट्रैक्टर खींच रहे हैं। वाह, डंपर भी निकल गया।